दोस्तों, आप खांसी को ठीक करने के लिए बहुत सारे दवाओं का इस्तेमाल करते होंगे, लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसे कुछ खास घरेलू उपायों के बारे में बताऊंगा जिसका उपयोग करके आप खांसी को 2 से 3 दिन में ही ठीक कर सकते हैं। प्लीज इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिएगा। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज इस टिप्स टीवी फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। खांसी को ठीक करने के लिए बहुत सारे दवाओं का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन किसी किसी इंसान को फिर भी खांसी ठीक नहीं हो पाती है। खांसी 2 प्रकार के होते हैं, एक बलगम वाली खांसी होती है और एक सूखी हुई खांसी होती है। आप इस वीडियो को देखकर दोनों टाइप के खांसी को ठीक कर सकते हैं। आइए खांसी को ठीक करने के लिए कुछ रामबाण घरेलू उपायों के बारे में जानते हैं। पुराने से पुराने खांसी को ठीक करने के लिए गर्म पानी और नमक बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर उससे गरारे कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको खांसी से हुए गले के दर्द से राहत मिलती है और खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाती है। अगर आप खांसी से परेशान हैं, तो आप गर्म पानी पीजिए। यह गले में जमे कफ को साफ करती है। लहसुन भी खांसी को बहुत जल्द ठीक कर देता है। इसके लिए आप लहसुन को घी में भूनकर खा सकते हैं। अगर आप खांसी से परेशान हैं, तो आप अदरक के जूस में थोड़ा सा शहद मिला लीजिए और इसका सेवन कीजिए। इससे भी खांसी ठीक हो जाती है। अनार का रस भी खांसी से राहत दिलाता है। आप अनार के रस में थोड़ा सा पिपली का पाउडर और अदरक को डालकर इसका सेवन कर सकते हैं। अगर खांसी के साथ बलगम भी है, तो यह बेचैनी और दर्द पैदा करती है। इससे बचने के लिए देसी घी में काली मिर्च को मिला लीजिए और इसका सेवन कीजिए। इससे खांसी के बलगम बहुत जल्द ठीक हो जाती है। 1 चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और नींबू का रस मिला लीजिए। इससे खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाती है। बहुत से लोग खांसी को ठीक करने के लिए अंग्रेजी दवा का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन खांसी की दवा लेने से नींद आने लगती है। उसके साइड इफेक्ट भी बहुत अधिक होते हैं। इसकी जगह पर आप हल्दी वाला दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी वाले दूध एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसके अलावा हल्दी में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है, जो संक्रमण से लड़ने में मददगार होते हैं। खांसी को ठीक करने के लिए हल्दी वाला दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज इस टिप्स टीवी फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।